बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल आप सबके जी। आज हम बनाने जा रहे हैं स्पेशल चिकन शामी टिक्कियाँ, जिसकी रेसिपी बताने से पहले इसका आगाज़ करते हैं एक दुआ के साथ। और दुआ ये है कि अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आबाद रखे, आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा करे, आपको सेहत तंदुरुस्ती दे और आपकी जायज़ ख्वाहिश को पूरा फरमाए, आमीन जी। तो इसी दुआ के साथ आगाज़ करते हैं हमारी चिकन शामी टिक्कियों का, जिसकी रेसिपी है, जिसके इंग्रेडिएंट्स मुझे ये चाहिए। हाफ़ के जी चना दाल, जिसको 2 घंटे पहले मैंने भिगो के रख दिए। 1 पाव चिकन बोनलेस, 1 बड़ी साइज़ का प्याज, जिसको काट के ऐसे 1 कटोरी प्याज बन गया, बड़ी साइज़ का था। कुछ जमे लहसुन की, थोड़ा सा अदरक, 3 साइज़ की थी बड़ी साइज़ की सब्ज़ मिर्च, जिसको काट लिया। 2 से 3 लौंग और थोड़ी सी दालचीनी और 1 चम्मच ज़ीरा साबुत। ये 2 चम्मच है लाल मिर्च, सुरख मिर्च जो होती है पाउडर। ये 1 चम्मच है दड़ा मिर्च। धनिया पाउडर 1 चम्मच, हल्दी 1 चम्मच, हस्बे ज़ायक़ा नमक 1 चम्मच, गरम मसाला और हाफ़ चम्मच जो है ये हमारी वाइट पेपर जो होती है वो वाली। ठीक है, तो फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। अब ये सारी चीज़ों को इस पैन में ऐड करते हैं। ये चना दाल, जिसको 2 घंटे पहले मैंने भिगो के रखा। ये चिकन, ये लहसुन, अदरक, सब्ज़ मिर्च, ज़ीरा, लौंग और दालचीनी। ये आप साबुत ही डालेंगे क्योंकि बाद में हमने इसका पेस्ट बना लेना। ये भी प्याज भी ऐसे ही डालेंगे, बाकी स्पाइस भी ऐसे। ये बहुत ही आसान रेसिपी है, इसको ट्राई करें। अब इसमें मैं डालूँगी उतना पानी डालूँगी जिसमें ये अच्छी तरह चीज़ें गल जाएं। एक बार इसको हिला देंगे। हमारा ये चिकन और जो दाल मैंने पानी में रख दी थी बॉयल होने के लिए बिल्कुल हो चुकी है। अब इसका मैं पेस्ट बनाती हूँ तो फिर आपको दिखाती हूँ। अब इसमें मैंने सिर्फ धनिया ऐड करना है, बाकी चीज़ें ऐड की हुई है हमारी, और इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये बात याद रहे आपको, इसका ख़ास ख्याल करें कि जब भी आप कुछ हाथ से इसको मिक्स कर रहे हैं तो आपके हाथ सबसे पहले आपने हाथ धोने हैं। ये देखें दाल के साथ चिकन की कितनी प्यारी ये लेयर बन रही है। इससे टिक्की बिल्कुल ऐसे जुड़ेगी जैसे मज़ा आ जाएगा खाने में। ये देखें, फिर अब मैं टिक्कियाँ बना के फिर आपको दिखाती हूँ जी। जो मैंने आपको मिक्सचर दिखाया था ये शामी टिक्कियों का, चिकन शामी टिक्कियों का, वो बिल्कुल मैंने उसकी देखें ये टिक्कियाँ सारी बना ली हैं। अब फ्राई का टाइम आ गया, भूख बहुत लग रही है। तो ये 1 अदद मैंने अंडा लिया, इसमें मैं डालूँगी ये थोड़ा सा नमक और ये थोड़ी सी वाइट पेपर, ताकि जब हम इसमें डिप करके कोटिंग करके टिक्कियों को निकालें तो मज़ीद 4 चांद लग जाएं। ठीक है, तो अब फ्राई करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। हमारी चिकन शामी टिक्कियाँ जो है वो बिल्कुल रेडी हो गई है और मुझे बहुत भूख लग रही है, मैं तो खाने लगी हूँ। तो आप इसको ट्राई करके बताएं कैसी लगी आपको। दुआओं में याद रखें, अपना बहुत सा ख्याल रखें। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।